यह लड़की जानना चाहती थी कि झील की बर्फ उस पर चलने लायक है या नहीं। जांच करने के बजाय उसने बिना सोचे समझे सीधे बर्फ पर छलांग लगा दी। लेकिन कुछ ही सेकंड में उसे एहसास हो गया यह सही था या गलत। मैं आपको दिखाता हूँ, लेकिन उससे पहले अगर मेरा पप्पी क्यूट है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें। और इस बेचारे पप्पी को देखो, वो ठंड में भूखा है और कोई उसकी मदद नहीं करता क्योंकि सब इग्नोर कर देते हैं। अगर आप अच्छे इंसान हो तो लाइक सब्सक्राइब करके कमेंट में एक दिल जरूर छोड़ना। और हाँ, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करो ताकि ये बिल्ली बच सके। लो देखो फिर क्या हुआ।